सर। नमस्कार, मैं डॉक्टर ए एस पंत प्रैक्टिसिंग पीडियाट्रिशियन रीवा में हूँ। वर्तमान में मैं IFP प्रेसिडेंट भी रीवा हूँ। अभी रिसेंटली जो कफ सिरप के बारे में एक कंट्रोवर्सी आई हुई है, उसको थोड़ा मैं आधे मिनट में क्लियर करना चाहूँगा। जैसा कि आप सभी को विदित है, आपने न्यूज़ चैनल्स में और पेपर्स के माध्यम से जानकारी प्राप्त करी होगी कि अफ्रीकन कंट्री एक है गाम्बिया, वहाँ पे 66 बच्चों की मृत्यु हो गई और उसको जो कल्प्रिट है वो कफ सिरप माना जा रहा है। तो ऐसा नहीं है कि सारे के सारे कफ सिरप नुकसानदायक होते हैं। उसमें जो मेन मॉलिक्यूल होता है डेक्सोमेथासोन अथवा और कोई जो रहते हैं वो उतने ज़्यादा साइड इफेक्ट नहीं प्रोड्यूस करते, बल्कि उसके साथ में जो प्रिजर्वेटिव यूज़ होते हैं या कोई डाइंग एजेंट होता है, कलरिंग एजेंट जिसको कहते हैं, या स्वीटनर जैसे कि डाइथाइलिन ग्लाइकॉल वगैरह, ये ज़्यादा टॉक्सिक होते हैं। तो एज ए पीडियाट्रिशियन या पेरेंट्स को भी मैं एक तो एडवाइस देना चाहूँगा कि बाज़ार से बिना किसी मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन के किसी अपने क्वालिफाइड पीडियाट्रिशियन को बिना दिखाए कफ सिरप बाज़ार से ना लें, किसी केमिस्ट से पूछ करके ना लें, क्योंकि हर दवाइयों का एक डोज होता है। डेक्सोमेथासोन जैसे दवाई सेफ है, लेकिन अगर उसको भी अगर आपने कैलकुलेटेड डोजेज से एक्सीड किया तो नुकसानदायक हो सकती है। फिर आपका पीडियाट्रिशियन समझेगा कि स्वीटनर वाला देना है कि नहीं, नॉन शुगर वाला देना है, नॉन कलरिंग एजेंट वाला देना है, इस तरह के जो है रिलेटिवली सेफ रहते हैं। मेरा अभी सभी अभिभावकों से नम्र निवेदन है कि कृपा करके कभी मेडिकल केमिस्ट से डायरेक्ट या शॉप से, दुकान से कोई भी कफ सिरप ना लें, और इतना ज़्यादा पैनिक भी ना हो। अगर डॉक्टर ने आपके लिखा है तो उसको कैलकुलेटेड डोज में उसको दें।